हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको नारियल के लड्डू बनाना बता रही हूँ। नारियल के लड्डू के लिए हमने नारियल का पाउडर लिया है बुरादा। इसे हमने खुद घर में ही कद्दूकस कर लिया है। ये एकदम फ्रेश है। हमने इस बाउल से खाली हम शक्कर का बूरा लिया है। आप चाहे तो शक्कर को घर में मिक्सी पे पीस भी सकते हैं। यह हमने छोटे बाउल से हाफ मावा लिया है। यह हमने घर में ही बनाया, इसके लिए आप हमारे चैनल को देख सकते हैं। 5 या 6 काजू लिए हैं, 6 बादाम लिए हैं और थोड़ी सी चिरौंजी, इन्हें हमने बारीक काट लिया है। ये हमने नारियल का कद्दूकस किया हुआ अलग से रख दिया ताकि हम अपने नारियल के लड्डू को इसमें अच्छे से लपेट सके बनने के बाद। अगर हमारा लड्डू बनाते समय मिश्रण कड़ा रहे तो हम इसे मलाई वाले दूध का एक छोटे चम्मच से इस्तेमाल करेंगे उसको गीला करने के लिए। 1 पिंच हमने छोटी इलायची पाउडर लिया है। नारियल के लड्डू बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई हल्की से गर्म हो गई है, उसमें हम मावा डालेंगे। हल्के आंच में इसे भूनते जाएंगे। ये गर्म हो गया है हल्का सा। इसे हमने ज़्यादा नहीं भूनना, नहीं तो कलर चेंज हो जाएगा। नारियल का पाउडर डाल देते हैं, इसे भी चला लेते हैं हल्का गर्म करके। शक्कर पाउडर, इलायची पाउडर, ड्राई फ्रूट भी डाल देते हैं। अब इसे हल्के आंच में थोड़ा गर्म करते हैं। ये एकदम ड्राई है, इसमें हम ये दूध डाल देते हैं 2 चम्मच। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। 1 मिनट तक चलाने के बाद अब हम इसका गैस बंद कर देते हैं और गरम में ही इसे लड्डू बनाते हैं। ऐसे हल्के गरम में ही आप लड्डू बना लें और इसे नारियल के बुरादा में अच्छे से कोट कर लें। और करते हैं। आप लड्डू अपने हिसाब से बना लें, छोटे या बड़े जैसे आपको पसंद हो। इसी तरह आप सारे लड्डू बना लें। नारियल के लड्डू बनाना बहुत ही आसान है और ये हमने घर के खोए से और घर में ही कद्दूकस किया हुआ नारियल से बनाया, तो टेस्ट भी बहुत अच्छा है। आप भी इसे घर पे जरूर बनाएं। बहुत ही अच्छा बना है, आप भी घर पर जरूर ट्राई करें। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें।